तो फाइनली गाइस मेरे को अपने गेम के अंदर नया वाला एयरपोर्ट मिल चुका है। आप सभी यहाँ पर देख सकते हो यार, फाइनली मुझे अपडेट मिल गया है और ये वाला नया वाला एयरपोर्ट भी मिल चुका है। देख सकते हो भाई ये कितना ज्यादा बड़ा है, कितना ज्यादा सुंदर लग रहा है नया वाला एयरपोर्ट यार। ये देखो ड्रोन मोड ऑन करके दिखाऊं तो भाई देखो यार ऊपर से कितना ज्यादा मस्त लग रहा है। एंड यहाँ पर आपसे को 3 बिग एरोप्लेन देखने को मिलेंगे जो कि भाई लिटरली में बहुत ही ज्यादा मस्त है भाई। और ये वाला नया एयरपोर्ट भी गाइस आपसे को कैसे लेना है तो फटाफट से शॉर्ट को लाइक करके अभी कभी चैनल को प्लीज भाई सब्सक्राइब ध्यान से कर देना यार। तो गाइस अगर आपको अपने इंडियन मैक्सिमम सिटी के न्यू अपडेट के अंदर ये वाला नया वाला एयरपोर्ट साथ साथ में न्यू कैरेक्टर और अपडेट लेना है तो जल्दी से अगर आज वाली वीडियो देख लेना। चैनल पर जाओ, जो आपको टॉप वाली वीडियो आ रही है ना उसे क्लिक करके देख लो। आपको भाई नया वाला एयरपोर्ट और सारे अपडेट के सीक्रेट चीट कोड मिल जाएंगे। तो जाकर आज वाली वीडियो चैनल पर जाकर टॉप वाली वीडियो देख लेना।